बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोकम्बर कुल्फ़ी, जिसके लिए मैंने हाफ़ खीरा लिया, उसको मैंने ग्रेट किया। इसके बाद मैंने इसमें हाफ़ कप गिलास मैंने पानी ऐड किया। अब इसमें मैंने 2 टेबल स्पून शुगर ऐड की। अब मैंने मोल्ड में कर मैंने इनको जमने के लिए 4 घंटे के लिए रख दिया। अभी बस ये कुल्फ़ियाँ कोकम्बर कुल्फ़ियाँ रेडी हैं। ये बस आप भी ट्राई करें। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट बॉक्स में राय का इज़हार करें। न्यू ये तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।